झकझोर कर रख दिया था। शुक्रवार सुबह 5:45 पर जोधपुर अजमेर से जयपुर की ओर आ रहे एक एलपीजी टैंकर भागरोटा के इलाके में पहुंचा। टैंकर को यू टर्न लेना था, लेकिन इसी दौरान पीछे से आ रहे एक बिल्डिंग मटेरियल से भरे तेज रफ्तार ट्रक ने अपना नियंत्रण खो दिया और एलपीजी टैंकर से जा टकराया। टक्कर के चलते टैंकर का नोजल टूट गया, जिससे एलपीजी टैंकर से 18 टन गैस वातावरण में फैल गई और कुछ ही सेकंड में पूरा इलाका गैस चैम्बर में तब्दील हो गया। इसके बाद एक जोरदार धमाका हुआ, जिससे 200 मीटर के दायरे में आग और धुआं का भयानक मंजर छा गया।